अरे भगवान, ये पागल लड़की अपने फोन के पीछे करेले को रखकर अपने बेटे के साथ ऐसा करने लगती है जैसे मानो यह लड़की करेले की नाव चला रही है। मतलब गजब यार। और अब दोस्तों, ये पागल लड़का भी अपने फोन के पीछे छोटे सीपी को रखकर कुछ दूर जाकर ऐसा करने लगता है जैसे मानो ये लड़का सीपी के अंदर आराम कर रहा है। मतलब अमेजिंग यार। और अब दोस्तों, ये पागल लड़कियां भी अपने फोन के पीछे गाजर को रखकर कुछ दूर जाकर ऐसा करने लगते हैं जिसका फाइनल रिजल्ट देखकर आप भी चौंक जाएंगे। लेकिन उससे पहले ये वीडियो खूबसूरत लड़कियों का होता था, तो आप लोग तो भर भर के लाइक कमेंट करते थे। तो आज मैं देखता हूँ अपनी प्यारी सी माँ के लिए कौन कौन इस वीडियो को एक लाइक एक सब्सक्राइब करता है और साथ ही कमेंट में आई लव यू मॉम डैड लिखता है। और जो लोग अपने माँ से ज्यादा लड़कियों को पसंद करते हैं वह कृपया इस वीडियो से दूरी रहे। और अंत में ये पागल लड़कियां कुछ ऐसा करने लगते हैं जैसे मानो ये लड़कियां गाजर को खींच रहे हैं। मतलब